हेलो टॉर्की न्यूज़ के सेकंड वीडियो में आपका स्वागत है। एंड इस वीक की न्यूज़ की बात करें तो रोल्स रॉयस ने अपनी गोल्ड फिंगर रिवील करी है, जो कि इंस्पायर्ड है और एक गोल्ड फिंगर 1937 फैंटम 3 से, जो कि गोल्ड फिंगर मूवी में यूज़ किया गया था। एंड बात करते हैं इसके इंटीरियर की, तो इंटीरियर में आपको बहुत ज़्यादा गोल्ड की डिटेलिंग मिलेगी, जो गाड़ी को बहुत ज़्यादा लग्जूरियस बनाता है। एंड इसके बूट में आपको मिलता है गोल्ड का गोल्ड क्लव, जो कि बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है। एंड सबसे यूनिक चीज़ की बात करें तो इसमें आपको सेम AU1 रजिस्ट्रेशन नंबर प्लेट मिलती है, जो कि ओरिजिनली फिल्म में यूज़ करी गई थी। एंड इस गाड़ी की सिर्फ एक ही यूनिट लिमिटेड बनाई गई है, एंड जो कि ऑलरेडी सोल्ड हो चुकी है। बात करते हैं सेकंड न्यूज़ की, तो रॉयल एनफील्ड ने अपने इंटरसेप्टर BR 650 ग्लोबली डेब्यू करेगी ऑन 5 नवंबर। एंड इसमें आपको स्क्रैम्बलर इंस्पायर्ड डिज़ाइन मिलेगा। अनएक्सपेक्टेड है कि इसमें आपको लॉन्गर ट्रैवल सस्पेंशन एंड डुअल पर्पस टायर मिले। एंड इंडिया में इसका लॉन्च होगा मोटोवर्स 2024 में। नेक्स्ट न्यूज़ की बात करें तो मोस्ट पॉपुलर सब 4 मीटर सीडैन मारुति सुजुकी डिज़ायर अगले महीने अरीनास के शोरूम में आ सकती है। एंड ये 4th जनरेशन सीडैन है। इसमें आपको एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि न्यू स्विफ्ट का Z सीरीज़ का इंजन आपको इसमें मिल सकता है। एंड इसमें आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ मिलने की भी चांसेस हैं। एंड बहुत ज़्यादा फीचर्स ये गाड़ी आपको ऑफर करेगी अपने नए जनरेशन के साथ। अगली न्यूज़ की बात करें तो KTM ने अपनी सुपर एडवेंचर SE वो रिवील कर दी है। एंड KTM ने इसमें फर्स्ट टाइम ऑफर किया अपना न्यू AMT गियर बॉक्स। एंड इस बाइक में आपको मिलता है 1350 सीसी का ट्विन सिलेंडर इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है 170.6 bhp ऑफ पावर एंड 145 Nm ऑफ टॉर्क। एंड इसमें आपको मिलता है सेमी एक्टिव सस्पेंशन एंड नेट अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल एंड स्टॉप एंड गो फंक्शन। नेक्स्ट न्यूज़ है 2025 मर्सिडीज AMG G63 इंडिया में लॉन्च हो चुकी है। यानी 2025 G-Wagon इंडिया में लॉन्च हो चुकी है एट द प्राइस ऑफ 3.60 करोड़। एंड इसकी जो फर्स्ट बैच है वो ऑलरेडी सोल्ड आउट हो चुकी है। एंड सेकंड बैच की बुकिंग्स ओपन हो चुकी है। एंड इसमें आपको मिलता है सेम 4.0 लीटर का ट्विन टर्बो V8 इंजन, जो कि अब 48 वोल्ट माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम के साथ कंबाइंड है। एंड इसकी पावर आउटपुट की बात करें तो पावर आउटपुट सेम वही आपको मिलता है 577 bhp की पावर एंड 850 Nm का टॉर्क। एंड जिसका माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम है वो ऑफर करता है 20 bhp अंडर हायर एक्सेलरेशन, जिसमें गाड़ी बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी। एंड मर्सिडीज क्लेम करता है कि 0 to 100 ये गाड़ी क्लॉक करती है 4.3 सेकंड में। इसकी टॉप स्पीड है 240 km/h, जो कि इलेक्ट्रॉनिकली लिमिटेड करी गई है। नेक्स्ट न्यूज़ की बात करें तो वोक्सवैगन क्वेटस ने अपनी 50,000 यूनिट सेल्स का माइलस्टोन कंप्लीट कर लिया है। इस गाड़ी को 28 मंथ्स लगी इस अचीवमेंट में पहुंचने के लिए। एंड 2024 में अब तक इस गाड़ी की 17,000 यूनिट सेल्स हो चुकी है। एंड ये टॉप सेलिंग C सेगमेंट सीडैन है, जो कि फर्स्ट हाफ ऑफ 2024। एंड रिसेंटली कंपनी ने इसकी GT लाइन एंड GT प्लस स्पोर्ट्स वेरिएंट भी लॉन्च किया है, जो कि बहुत ज़्यादा स्पोर्टी है। नेक्स्ट न्यूज़ की बात करें तो ट्राइब ने अपनी न्यू टाइगर स्पोर्ट 800 अनवील कर दी है। एंड इसमें आपको मिलता है 798 सीसी का 3 सिलेंडर लिक्विड कूल इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है 113 bhp ऑफ पावर एंड 95 Nm ऑफ टॉर्क। एंड इसमें आपको मिलता है 6 स्पीड गियर बॉक्स असिस्टेड बाय स्लिपर क्लच एंड क्विक शिफ्टर। एंड इस बाइक में आपको मिलता है 3 ड्राइविंग मोड्स, रोड, रेन एंड स्पोर्ट्स। एंड इंडिया में इसका लॉन्च एक्सपेक्ट किया जा रहा है 2024 के एंड में बाइक लॉन्च हो जाए। एंड ये थी इस वीक की न्यूज़। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।